Yes, dear children, I had told you that I will be making a second part of the introduction to remote sensing, and that is exactly I am with. That is why you are seeing this particular video. And here, if you see page 2 of the book, Introduction to Remote Sensing, here you find that there is a topic called absorptance. And what is absorptance? It says the ratio of radiation energy absorbed by a surface to the energy it receives. So suppose if there is a solid body and the rays of the sun are coming in this figure as you see, and to make it a bit better, I will try to annotate on that. And you can see if this is the rays of the sun coming, and if it is a solid object, the energy that is absorbed by a particular object will be called as absorptance. It says the ratio of energy radiated, of ratio of radiant energy absorbed by a substance to the energy it receives. So we have understood the concept of absorptance, and this absorptance is more in water. If you see, water absorbs a lot of energy inside it, and it is able to absorb it to a greater depth. Why? Because it is liquid. And then even in water you see a reflection which is called as reflectance. That light which reflects is the reflectance. So jhilmil jhilmil aap dekhte hain, that is reflectance. The second topic here given is the specific wavelength interval of electromagnetic spectrum. Now this particular thing, what happens is a satellite, when it is absorbing everything, it is recording it on the basis of the wavelength. And that electromagnetic spectrum, what is band? It says the specific wavelength interval of electromagnetic spectrum. So electromagnetic spectrum has got different ranges. Okay, un ranges ko it captures in different bands. And there are nearly 7 bands in which it captures the satellite. And out of them, there are 3 bands which are converted into colors, into false colors, which make things visible the way we want them to see. So band 3 is converted into blue, 4 is converted into green, and the 5th is converted into red. And that makes all the colors that we have. Now, if you see in the next slide, you will see that these 3 colors, the red, green and blue, these are the colors which makes RGB. If you are a student of drawing, you must have heard about that these are the 3 basic colors. And if you mix these colors, you are able to make all the other colors that exist in the world. And so it says the computer screen can display an image composed on these 3 colors. Now these colors we have put, and they look as if the actual color that the earth has. And these are how it is done. Now I will show you. I'll go back. And yes, we had talked about these 3 colors, red, green and blue, which were being used to make. Then further it says digital image. I told you ki computer jo bhi record karta, it records it in the correlation of 0 and 1. तो 0 and 1 के कोरिलेशन से जो भी इमेजेस बनती हैं वो बनती हैं, ठीक है? एंड दो 0 and 1, 0 and 1, उनको वो इमेजेस में कन्वर्ट करता है. सो व्हाट इज अ डिजिटल इमेज? इफ यू से, इट सेज द इंटेंस वैल्यू ऑफ पिक्सल्स इन अ डिजिटल इमेज इज डिजिटल नंबर. एंड व्हाट इज डिजिटल इमेज? आर अरे ऑफ डिजिटल नंबर्स अरेंज इन रोज एंड कॉलम्स हैविंग प्रॉपर्टी ऑफ इंटेंस वैल्यू एंड देयर लोकेशन. तो अब इसको आप देखिए, ये आपको एक फोटो दिख रही है जो आपकी बुक में भी है. ये बुक में जो फोटो है वो कौन से कलर की है? जैसी भी बुक में, बिल्कुल एग्जैक्टली वहीं से हमने इसे डाउनलोड किया है. तो आप देखिए वो फोटो जो है, इट इज कनेक्टेड इन कन्वर्टेड इन टू पिक्सल्स. आप जो भी कैमरा खरीदते हैं, आपने सुना होगा देयर इज अ पिक्सल इन इट. वो जो पिक्सल क्या होता है, वो ब्लॉक्स होते हैं. तो जितने ब्लॉक्स होते हैं उतना वो क्लियर हो जाता है कैमरा.
तो हर पिक्चर के अंदर कई सारे पिक्सल्स होते हैं, और उन पिक्सल्स में कुछ वैल्यूज होती हैं, वैल्यू 0101 के कोरिलेशन से बनती हैं, और यहाँ पर उन वैल्यूज को एक स्पेसिफिक नंबर दे दिया गया, और वो जो है आपकी इमेज को रिफ्लेक्ट करता है। अरे ऑफ डिजिटल नंबर्स अरेंज इन रोज ऑफ कॉलम्स हैविंग प्रॉपर्टी ऑफ इंटेंस वैल्यू एंड देयर लोकेशन। तो ये आपका कॉन्सेप्ट हो गया डिजिटल इमेज का। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो आपके सामने आ रहा है वो कह रहा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। लास्ट क्लास में भी हमने बताया था कि सारी की सारी रेडिएशन जो आती हैं, इफ यू सी दे कम फ्रॉम सन। बुक कह रही है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को समझा रही है, द एनर्जी प्रोपोकेटेड थ्रू द स्पेस एंड और द मीडियम एट स्पीड ऑफ लाइट। तो व्हाट इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो है वो स्पेस में मूव करती है, और वो कहाँ से मूव कर रही है? वो मूव कर रही है सन से। द सोर्स ऑफ ऑल द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन इज द सन इटसेल्फ। सो वी हैव टॉक्ड अबाउट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, उसमें एक इलेक्ट्रॉनिक है, दूसरी मैग्नेटिक है, और दोनों रेडिएशन साथ साथ चल रही हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन जो हैं वो एक ही टाइप की होती हैं, उसकी कई टाइप्स होती हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, रेडियो वेव्स, माइक्रोवेव्स, एक्सरेज, ये सब हमने पार्ट वन में आपको पढ़ा दिया, एंड यू ऑलरेडी अंडरस्टैंड दैट। अब नेक्स्ट पॉइंट जो वो कह रहा है इसके बाद, वो कह रहा है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के बाद हमारा कॉन्सेप्ट आ रहा है फॉल्स कलर का। फॉल्स कलर से पहले उसने बोला इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। नाउ व्हाट इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम? स्पेक्ट्रम मतलब अलग अलग रेज जो निकल रही हैं, उसको अगर आप देखना चाहें तो यहाँ आप देखिए ये जो रेज हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में, आप ये देखिए रेडियो वेव, माइक्रोवेव, इंफ्रारेड, विजिबल लाइट, अल्ट्रावायलेट, एक्स रेज, गामा रेज, ये सब जो हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का हिस्सा है। द कंटिन्यूम ऑफ ई एम आर रेंजेस फ्रॉम शॉर्ट वेव, ठीक है, एंड टू लॉन्ग वेव्स फ्रीक्वेंसीज, द रेडियो वेव्स। तो अगर हम देखें रेडियो वेव सबसे लॉन्ग होगी, और सबसे शॉर्ट वेव्स होंगी वो गामा वेव्स होंगे, और उसमें से जो विजिबल स्पेक्ट्रम है वो यहां पर है, जो हमारी आंखों को दिखता है, गामा, एक्सरेज, यूवी, इंफ्रारेड। हमने इसका एग्जाम्पल आपको वी हैव ऑलरेडी गिवन यू इन द पास इन द लास्ट वीडियो, जहाँ पर हमने आपको बताया कि एक्सरेज बॉडी के लिए यूज़ होती हैं एक्सरे करने के लिए, और अल्ट्रावायलेट हार्मफुल होती हैं, और माइक्रोवेव माइक्रोवेव में के में यूज़ होती हैं, और रेडियो कम्युनिकेशन में आपका ये पर्टिकुलर रेडियो वेव्स यूज़ होती हैं। उसके बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है, वो कह रहा है ये जो फॉल्स कलर का इमेजिन यहाँ पर लिखा है, व्हाट इज फॉल्स कलर? इट्स इज आर्टिफिशियली जनरेटेड कलर इमेज विच इज ग्रीन, विच इज ब्लू, ग्रीन, रेड, आर असाइन टू वेवलेंथ रीजन्स टू विच दे डू नॉट बिलोंग इन नेचर। फॉर एग्जाम्पल द स्टैंडर्ड फॉल्स कलर ब्लू इज असाइन टू रेडिएशन। तो हम ब्लू कलर 5 to 6 इस पर्टिकुलर वेवलेंथ को हम ब्लू कलर कर देते हैं। ग्रीन हम किसको दे देते हैं? 6 to 7 को दे देते हैं, और रेड हम दे देते हैं 7 to 8 पॉइंट्स तक। तो ये रेड इज असाइन टू नियर इंफ्रा रेड रेडिएशन। नियर इंफ्रा रेड रेडिएशन मतलब आप देखो रेड के बाद इस साइड इंफ्रा रेड आ जाती है, ठीक है। ब्लू कलर वो इस साइड असाइन कर देते हैं, ग्रीन इस साइड, और रेड नियर इंफ्रा रेड। तो आप यहां से तो देखें तो लोएस्ट जो है वो ब्लू को दिया जा रहा है, तो आप यहां देख लीजिए ब्लू को 5 to 6, 6 to 7, 7 to 8, वापस जाके देखते हैं तो ये इधर 5 और इधर 8 9, 5 6 7, ये इस तरीके से आप देख लीजिए, और इसी चीज को यहां देख लीजिए 5 to 6 ब्लू, 6 to 7 ग्रीन, 7 to 8 रेड, और यही इस फिगर में भी दिख रहा है, ठीक है ना। तो मतलब यहां से चलती जा रही है, यहां 5 है और यहां 9 है। सो दिस मच इज वेरी क्लियरली अंडरस्टूड। अब नेक्स्ट वर्ड जो बुक में यूज हुआ है वो है ग्रे स्केल। ये फॉल्स कलर का हमने समझा दिया। अब वो फॉल्स कलर के हिसाब से अगर हम कलर्स चेंज करना चाहें और उसकी डेप्थ को स्टडी करना चाहें, तो उसमें अगर आप देखें वापस इसी स्लाइड में देखेंगे,
सॉरी, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो बुक में दिया है वो है ग्रे स्केल। अगर आप देखें तो एक जमाना था पुराने टीवी जो चलते थे वो ब्लैक एंड व्हाइट हुआ करते थे, और उसमें एक ऐसा स्केल आता था दूरदर्शन में, जैसे आजकल कलर्ड भी करता है, मगर पास में ऐसा स्केल आता था। इट इज ऑल डिफरेंट कलर्स ऑफ ग्रे। तो एट वन पॉइंट यू हैव ब्लैक एंड द अदर एंड यू हैव गॉट व्हाइट, एंड द मीडियम टू सेलिब्रेट द वेरिएशन इन ब्राइटनेस ऑफ एन इमेज दैट रेंजेस फ्रॉम ब्लैक टू व्हाइट विद इंटरमीडिएट ग्रे स्केल वैल्यूज। तो ये सारे ग्रे स्केल वैल्यूज हैं जिससे एक फोटो बनती है। ठीक है, अगर आप इस चीज़ को और अच्छी तरीके से देखना चाहते हैं तो आप यहाँ देखिए, ये जो पैरेट है तो ग्रे नहीं, मगर इन रियलिटी में ये पिक्चर जो है वो ग्रे है, मगर आप आराम से इस पैरेट को आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि ग्रे कलर ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर है और ये ग्रे के शेड से ये बनाई गई है। अब इमेज क्या होती है? इमेज इज अ परमानेंट रिकॉर्ड ऑफ सीन कॉम्प्रोमाइजिंग ऑफ नेचुरल एंड मैन मेड एक्टिविटीज प्रोड्यूस बाय फोटोग्राफिक एंड नॉन फोटोग्राफिक मीन्स। तो अगर आप ये देखें तो ये एक फोटोग्राफिक इमेज है, इसके अंदर ये जो सारा फिगर दिख रहा है ये सब कुछ नेचुरल है, और ये जो बाउंड्री बनी हुई है ये मैन मेड है। तो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ इमेज। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इज सीन, द ग्राउंड एरिया कवर्ड बाय एन इमेज और अ फोटोग्राफ। एक फोटोग्राफ जो है वो कितना बड़ा एरिया कवर कर रही है वो उसका सीन है। ग्राउंड एरिया कवर्ड बाय एन इमेज और अ फोटोग्राफ। तो यहां पर एक फोटोग्राफ है और जितना बड़ी ये फोटोग्राफ इमेज को कैप्चर कर पा रही हो उतना बड़ा इसका ये क्या है, सीन है। अब सीन अगर हम एक सैटेलाइट का देखते हैं, एक सैटेलाइट के ऊपर सेंसर्स लगे होते हैं और वो कुछ बड़ा अमाउंट ऑफ एरिया को देख सकती है। तो जितना बड़ा एरिया को वो देख सकती है एक बार में, दैट इज इट्स स्वेथ, कि कितना मैक्सिमम देख सकती है। ठीक है, द ग्राउंड एरिया कवर्ड बाय एन इमेज और अ फोटोग्राफ, जिसको हम इमेज कह रहे हैं सॉरी सीन कह रहे हैं, उसी को वो कह रहा है कि वो जो है वो स्वैथ भी कहलाता है। इज दैट अंडरस्टूड? यस। द नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इज कि सेंसर्स जो हैं, एक सैटेलाइट के अंदर कई सारे सेंसर्स लगे होते हैं, और व्हाट इज अ सेंसर डूइंग? एन इमेज और अ नॉन इमेज डिवाइस दैट रिसीव्स EMR मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, एंड कन्वर्ट्स इट इनटू सिग्नल्स दैट कैन बी रिकॉर्डेड एंड डिस्प्लेड एज फोटोग्राफिक और डिजिटल इमेज। तो जो भी सैटेलाइट होती है उस सैटेलाइट के अंदर कई सारे स्कैनर्स लगे होते हैं, और वो जो स्कैनर्स होते हैं वो उसको रिकॉर्ड करते हैं, और जो वो रिकॉर्ड करते हैं वो सेंसर्स जो रिकॉर्ड कर रहे हैं उसको वो सेंसर्स कहलाते हैं। सेंसर्स एंड इमेज और नॉन इमेज डिवाइस दैट रिसीव्स EMRs एंड कन्वर्ट्स इट इनटू सिग्नल्स दैट कैन बी रिकॉर्डेड डिस्प्लेड एज फोटोग्राफिक और डिजिटल इमेज। नेक्स्ट टॉपिक जो बुक में दिया हुआ है वो है रिफ्लेक्टेंस। अगर देखा जाए तो एब्जॉर्प्टेंस और रिफ्लेक्टेंस वो एक ही जो लाइट्स इनकी आती है, तो जब वो एब्जॉर्ब हो जाती है किसी चीज़ में तो उसे एब्जॉर्प्टेंस कहते हैं, और जो वो फैल के वापस चली जाती है उसको रिफ्लेक्टेंस कहते हैं। सो द रेशियो ऑफ रेडियंट एनर्जी रिफ्लेक्टेड बाय अ सब्सटेंस इज कॉल्ड एज रिफ्लेक्टेंस। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो आता है वो है स्पेक्ट्रल बैंड। अब स्पेक्ट्रल बैंड क्या है? देखिए, गामा रेज आपको नहीं दिखती, एक्स रेज आपको नहीं दिखती, अल्ट्रा वायलेट रेज आपको नहीं दिखती, ना रेडियो वेव दिखती, ना माइक्रोवेव दिखती, ना इंफ्रारेड वेव दिखती। जो विजिबल वेव्स हैं, जिस जो हमारी आंखों को दिखती हैं, वो जो हैं वो आपका स्पेक्ट्रल बैंड होता है। इट रेंजेस फ्रॉम 5 to 6 एंड फ्रॉम 7 to 1 point यू आई द रेंज जो है उसको NIR बोला जाता है। तो आप यहाँ पर देख लीजिए NIR वो लिखा है, तो ये रेड वाली है जो ज़्यादा हो गई है, और जो पहले वाली है जो पॉइंट्स में आ रही है, देखो पॉइंट्स में चल रही है, ये वाली जो रेज है ये छोटी रेज हो गई, ये देखिए ये शॉर्ट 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 पास पास दिख रही है, ये थोड़ी बड़ी हो गई, ये और भी बड़ी हो गई, है ना? तो ये जो है आपकी स्पेक्ट्रल बैंड का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आता है। तो यहाँ पर हमने एक पूरी
पूरे कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश की है और आगे हम देखते हैं बुक क्या कहती है. वी विल बी डूइंग द नेक्स्ट पार्ट इन द थर्ड प्रेजेंटेशन एंड द थर्ड पार्ट ऑफ इट विल कम नेक्स्ट टाइम. एंड आई वॉन्ट यू टू सब्सक्राइब दिस चैनल बिकॉज इफ यू सब्सक्राइब यू विल बी एबल टू गेट अ लॉट ऑफ बोर्ड क्वेश्चन विच विल कम इन 12th क्लास बोर्ड ऑल्सो. थैंक यू.